recently, with due apologies to the director here, please, I'm not meaning any harm. Recently, the government changed your education policy in 12 hours. Suddenly, we got a message in the morning that your online classes will be for 1 hour. I don't take the credit, but I think very few of us approached the government, and today the government has changed and agreed to whatever the reasonable timing for online classes are going to be. That is because we brought it to the government's notice that you can't do this, we can't do this. And the government agreed, and we have sort of agreed with our government. What I've learned visiting various schools has always been an education during these years. I'm very grateful that you listened to me for such a long time. I'm sure everybody will say that you're taking too much of time. I have a lot to say, but lastly, I'll tell you, if you're not together, you're nobodies. If you don't understand what tomorrow is ahead of you, believe me, you are nobodies. Just get rid of this impression. I जिसे आप जब भी चाहें, जो भी इनोवेटिव स्टूडेंट आपका होगा, एक्सपेरिमेंट करना चाहता है हमारी लैब में, या हमारी लैब्स को इस्तेमाल करना चाहता है, या हमारी खिदमात जो है, वो लेना चाहता है, वो हमेशा, हमेशा आपके लिए मैसर होंगे। हम कभी भी ये नहीं देखते हैं कि ये प्राइवेट स्कूल से आया है, या ये गवर्नमेंट स्कूल से आया हुआ है। रही बात पहले इसी को निभा लेते हैं, मैं रिक्वेस्ट कर लूंगा तसद्दुक साहब से, मेरी बदकिस्मती आपसे तारुफ नहीं है, मैं अशरफ हूँ, हंदवाड़ा से हमारा ताल्लुक है। सो दैट आई हैव बीन इन सऊदी अरबिया फॉर सम टाइम, देन व्हेन आई केम बैक आई ऑर्गेनाइज्ड अ प्रोग्राम इंस्पायर, पीएम इंस्पायर प्रोग्राम फॉर द ब्राइट स्टूडेंट्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। सो आई हैव बीन कनेक्टेड विद यू, आई हैव बीन इनवाइटिंग होल डे टॉक ऑन इक्विटी ऑफ एजुकेशन। बट जैसा कह रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है जब तक क्षमा मेरे पास आई कुछ बुझी बुझी सी लगी, यानी सहर होने लगी थी। तो आप मुझे टाइम आपका मैं ज्यादा काम नहीं लूंगा, ये माफी चाहता हूँ। ये तसद्दुक हुसैन साहब का कर्म है कि उन्होंने निजी स्कूल्स, निजी मदारस और पब्लिक स्कूल्स या अवामी मदारस या सरकारी मदारस, गवर्नमेंट स्कूल्स का एक ही अपनी दोनों आंखों से एक तरह देखा है। अल्लाह करे इसमें जो थोड़े बहुत डिस्क्रपेंसीज हैं जिसका जिक्र वार साहब कर रहे थे, बिकॉज आई हैव गॉन थ्रू अ बुक नॉलेज इज पावर बाय एल्विन टॉफलर। In the early days, the person who was having the most human resources was to be considered as the powerful person of that era. And with the passage of time, it changed to weaponry. The person, the kingdom, the country which was having the most weaponry was considered will be the most powerful. जैसे वार साहब ने कहा, हमारे आपसों में फाइलें होती थी कुछ अरसे से। I tried my best, I tried to do a little bit by clearing those files. And alhamdulillah, 80% of the files I have cleared are private schools from my office. And sir, we are requesting for the PRO. I am the PRO of private school. I need not to appoint anybody else. I am myself PRO of your schools, closing off these files. And let me put it on record that if any of the private school is having any difficulty vis-a-vis registration or vis-a-vis conduct of exam, I'll be there
for his service at any point of time. Thank you very much. Thank you. Personality, and they have to understand that which profession they have to adopt in future after their secondary education when they are going to complete from the schools. So really great efforts actually by the private school associations to organize this one day seminar. Certain things I have watched actually since a long time, because I am now working, I was working actually as a professor in Aligarh Muslim University, and I have seen the performance of the student from the Kashmir Valley particularly, and the school education I understand is better than the other places in the northern India, in Jammu and Kashmir, because your students basically they can communicate very well in English and they are quite intelligent also. Sir, usko koi fayda hai nahi. We will go for science fair. Uske liye main doctor sir se guzarish karunga ki wo NIT ke saath aur ab hum vice chancellor sahab se bhi request karenge, kyunki ultimately sir aapka product school se hi nikalega. To hum chahenge ki ek is tarah se holistic approach ho taki hamare bacche kal ke scientists honge. इनको इतनी फिक्र पड़ी है हमारे एनवायरमेंटल इश्यूज की कि इनका जो अपना नाला है ये वहां से शुरू करना चाहते हैं। मैं इनको बहुत मुबारकबाद करता हूँ, इनकी जो एफर्ट इस मामले में है उसको मैं सलाम पेश करता हूँ। आज हम पहली बार हमें अपने ऑनरेबल चीफ गेस्ट से मौका मिला इनके साथ बात करने में, तो कितनी बड़ी खुशी की बात है कि इन्होंने एक बहुत बड़ी बात की, कलेक्टिव एफर्ट्स। जहां पर भी कलेक्टिव एफर्ट्स होते हैं विद हैव द वंडर्स, वहां पर अजीब अल्लाह ताला की मदद आती है। उसमें एक चीज बहुत जरूरी है, इखलास। जब तक हमारे वी हैव गॉट गुड इंटेंशंस, आज यहां पर हमारे वार साहब ने कहा कि विल नॉट हैव दीस एग्जीबिशंस एंड ऑल दैट, बट यहाँ पर जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूँ, ये मैसेज, we have got a lot of environment. Thank you.
आज के सेमिनार का मकसद जो है ये 21st सेंचुरीज में जो है जो चेंजेस आ रहे हैं एजुकेशन में, तो उसको चैलेंजेस को किस तरीके से हैंडल किया जाए और मॉडर्न टीचिंग मेथडोलॉजीज क्या हैं, मॉडर्न जो करिकुलम है वो किस टाइप का होना चाहिए, हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी तो बन गई है वो कब इम्प्लीमेंट होगी, कैसे इम्प्लीमेंट होगी, और वो टीचर्स जो ऑलरेडी इन टीचिंग प्रोफेशन उनके लिए क्या करना होगा, उनकी ट्रेनिंग कैसे होगी, ये तमाम चीज़ों पर मैंने इजहार ख्याल किया है। और इसके अलावा जो बहुत ही अहम चीज़ मैंने आज की है वो है साइंस फेयर का इनेकाद और साइंसी नुमाइश को खैराबाद कहना है हमें, यानि इंस्टेड ऑफ हैविंग साइंस एग्जीबिशन वी शुड प्रमोट साइंस फेयर विच इज रेस्पॉन्सिबल फॉर क्रिएटिव माइंड एंड क्रिटिकल थिंकिंग ऑफ द स्टूडेंट्स, सो दैट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट। सो माई स्लोगन इज से यस फॉर साइंस फेयर, से नो फॉर साइंस एग्जीबिशन। हाँ जी विनता, ये अगर फ्यूचर ऑफ एजुकेशन पे है तो फ्यूचर ऑफ एजुकेशन अब कम्प्लीटली चेंज्ड ओवरहॉल होगा, और जो 21st सेंचुरी की एजुकेशन है वो अब फिजिक्स केमिस्ट्री में मैथ्स में ही नहीं महदूद रहेगी, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर सिक्योरिटी एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इन चीज़ों में आएगी। ये चीज़ें है आज के मज़मून इसी पे था कि हम कैसे इसको आगे चलाएं और कैसे हम हमारे जो बच्चे हैं बहुत ही ज़हीन हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं और बहुत ही उनकी तारीफें थ्रू आउट द वर्ल्ड आज, और यही बच्चे हैं जो कल मेरे ख्याल से नया कश्मीर लाएंगे। इस इवेंट का मकसद था बच्चों तक अच्छी तालीम पहुंचाना, मेरा मकसद यही यहाँ आने का यही था कि मैं भी अपनी बात रख पाऊँ प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन पे कि जो भी बच्चे हैं उनको सबसे अच्छी क्वालिटी एजुकेशन मिल पाए और जो भी इनके मसाइल हैं प्राइवेट स्कूल के उनको उनके मसलों का इजाला करने के लिए मेरा बड़ा अहम रोल रहेगा। आई विल बी देयर विद देम सब्जेक्ट टू द कंडीशन इज दैट वी प्रोवाइड ए बेस्ट एंड गुड क्वालिटी एजुकेशन टू ऑल द स्ट्रेटस ऑफ सोसाइटी। आप सिलेबस के हिसाब से अगर बोलेंगे तो वी हैव रिलैक्स्ड 30% ऑफ द सिलेबस टू इन द एग्जामिनेशंस, और जो मैंने आपको कहा कि जो वी हैड स्टार्टेड अ ब्लेंडेड वे ऑफ इम्पोर्टिंग एजुकेशन टू आवर स्टूडेंट्स बाय वे ऑफ कंडक्टिंग जूम क्लासेस, देन LMS थ्रू LMS, देन थ्रू टेली क्लासेस, देन रेडियो क्लासेस, कम्युनिटी क्लासेस, एंड नाउ वी आर डूइंग 10th एंड 12th प्रैक्टिकल क्लासेस एंड सम कैप्सूल एंड शॉर्ट कोर्सेज टू ओवरकम देयर लर्निंग गैप्स। आज क्वालिटी एजुकेशन एंड चैलेंजेस ऑफ 21st सेंचुरी पे कॉन्फ्रेंस हमने रखी, क्योंकि पिछले सवा दो सालों से जो हमारे स्कूल बंद रहे और इस वक्त भी मैक्सिमम क्लास अभी तक बंद हैं, सिर्फ चंद क्लासों को लिमिटेड छूट दी गई है, इसमें जो लर्निंग लॉस हो चुके हैं अब हमारे बच्चे कैसे कम्पीट कर पाएंगे नेशनल लेवल पर इंटरनेशनल लेवल पर, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। दूसरी बात है कि बच्चों में जो एटीट्यूडनल चेंज आई हैं, बिहेवियरल चेंज आई हैं, क्योंकि देखिए स्कूल सिर्फ पढ़ाई लिखाई का नाम नहीं होता, स्कूल में एक ओवरऑल डेवलपमेंट होती है, उसमें उनकी मेंटल डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट। अब सीधी सी बात है जब जो है हमारे स्कूल बच्चों से खाली रहे, हमारे बच्चे स्कूलों से दूर रहे, तो स्कूलों में जो बच्चों को पीयर ग्रुप से इंट्रैक्शन होती है, टीचर से इंट्रैक्शन होती है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्ट लेते हैं, उनकी डेवलपमेंट होती है, मैनर्स की भी, हर चीज़ की ओवरऑल डेवलपमेंट होती है, तो वो नहीं हो पाई। अब एक बहुत बड़ा चैलेंज है इससे जो जो बच्चों में जो है बहुत सारी प्रॉब्लम जो पैदा हुई है उनको एड्रेस करने के लिए हमने एक कॉन्फ्रेंस की, जिसमें बाहर से भी लोग आए थे, यहाँ के भी स्कॉलर्स थे, ऑनरेबल VC साहब ने आज उसको प्रेजाइड भी किया। तो हमारी कोशिश यह है कि किसी तरह से हम बच्चों को जो लर्निंग लॉस हुई है जो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि लर्निंग लॉस हमेशा दुगना होता है, यानी अगर 10 दिन भी स्कूल बंद होते हैं तो 20 दिन का लर्निंग लॉस होता है, इसको कैसे कम किया जाए,
कैसे हम बच्चों को उस लेवल पर ला सकें, ये चूँकि एक बहुत बड़ा चैलेंज है, उसी पे बात हो रही थी। दूसरी बात, इन दिनों चूँकि अब ऑनलाइन ऑफलाइन का मामला जहाँ तक है, अब तो हाइब्रिड मॉडल में ही स्कूलों को जाना होगा, इस ताल्लुक से भी जो बात हुई, और हमारी कोशिश ये रहेगी कि किसी तरह से हम अपने बच्चों को जो उनमें खामियाँ रही हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे।